चल अस्सलाम वालेकुम। हम इस टाइम पहुँचे हैं बस्ती नौआबाद बस्ती लांग में, और ये इसकी यूनिकों से जो लगती है वो बस्ती है राजा भुट्टा। यहाँ हम जितनी भी बस्तियाँ घूमे हैं सारा कुछ वो इतना नुकसान हो चुके हैं, बेचारे बेघर हो चुके हैं, ना इनके पास रहने का कोई कमरा है ना कुछ मकान रहते हैं। ठीक है, ये आप देख सकते हैं मकानात के क्या हालात हैं। इसके जितनी भी आगे बस्तियाँ हैं सारे टूट फूट का शिकार हैं। तो ये भाई रात को जो बारिश आई है 6 अक्टूबर की, वो भी इन्होंने सारी रात बारिश में गुजारी है। ये घुमाइए मेरी तरफ। तो इनका बहुत ज़्यादा नुकसान हो चुका है। आप लोग देख सकते हैं ये कितना नुकसान हो चुका है। आप इनकी इमदाद को पहुँचे। यहाँ सैलाब का पानी अभी भी वापस जा रहा है, यहाँ बहुत ज़्यादा मच्छर हैं, बच्चे हैं, ठीक है, बच्चे भी हैं, और इनको बहुत ज़्यादा आपके तावन की ज़रूरत है। आप इनके लिए पहुँचें। आप ये देख सकते हैं, दोबारा ये भाई दिखाएंगे कितना मकानात ये टूटे हुए हैं, बिसरे सारा कुछ। इस टाइम ये बस्ती एक किस्म की बिल्कुल कुछ भी ऐसा नहीं है जो कोई ये रह सकें। ये रात बता रहे थे कि बच्चों को रात उल्टियाँ, दस्त, जो बारिश हुई है इतने टेंशन हुई कि भाई कॉल करते रह गए उनको, अदारों को किसी ने कॉल नहीं उठाई, और सारी रात ये बहुत परेशान हुए हैं। आप दोबारा आएँ, इस जगह विज़िट करें, दोबारा इनकी इमदाद को पहुँचें। यहाँ कोई भी ऐसी जगह नहीं है